अगर आपने किसी अच्छे और एक्सपेंसिव सैलून से अपना हेयर का ट्रीटमेंट लिया है, लाइक स्ट्रेटनिंग, केराटिन, कुछ भी कराया है, तो बीसी बोनाक्योर की चीज़ें ये दोनों जो मेरे पास हैं आपको पता ही होंगी कि क्या है। ये रिपेयर रेस्क्यू का शैम्पू और कंडीशनर है जो कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है आपके बालों के लिए, अगर आपने कोई भी ट्रीटमेंट लिया है, बिकॉज ट्रीटमेंट के बाद बाल जो हैं वो बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। मैंने जो है वो एज सच कोई स्ट्रेटनिंग ट्रीटमेंट नहीं कराया, बट मैं इसको देखना चाहती हूँ कि वर्जिन हेयर्स के ऊपर ये कैसा काम करता है, और अगर आपने कोई ट्रीटमेंट किया है तो उसके ऊपर हेयर फॉल में कितना ज़्यादा काम करता है। पहले मैं इसको यूज़ करूँगी अच्छे तरीके से, फिर आपके साथ इसका जो है वो रिव्यू इंशाल्लाह ऑनेस्ट शेयर करूँगी।